एक बार एक मुर्गी और कबूतर अच्छे दोस्त थे। एक दिन उन्हें अनाज का दाना मिला। मुर्गी ने कहा, चलो इसे बांट लेते हैं। लेकिन कबूतर ने लालच में कहा, नहीं, यह पूरा मेरा होगा। वह दाना लेकर उड़ गया। कुछ समय बाद उसे बहुत प्यास लगी। वह पानी पीने तालाब के पास गया, पर फिसलकर पानी में गिर गया। कबूतर डूबने लगा और मदद के लिए चिल्लाया।